आज हम रिपेयर करने वाले हैं इस वाले मदरबोर्ड को, जिसका ही मॉडल नंबर आप देख सकते हैं TSUMV59-T4C1। इसके अंदर वॉइस क्रैकिंग का इशू आ रहा है, यानी कि जब हम इसको यूज़ करते हैं तो स्पीकर के अंदर आवाज़ कट कट के आने लगती है, थोड़ी दब दब के आने लगती है। और ये मर्फी कंपनी के एक छोटे टीवी के अंदर लगा हुआ है। जनरली ये जो मदरबोर्ड है ये इंटेक्स के टीवी में आता है, बट ये मर्फी में भी लगा हुआ है। बाकी इसको रिपेयर करके फिर हम आपको बताते हैं कि इसके अंदर क्या इशू हो सकता है। और इस वाले बोर्ड के अंदर हमें कमी मिली है कि जो ये आईसी है, इसका साउंड आईसी है, इसका जो इनेबल पिन होता है एचडी और फॉल्ट का पिन, वहाँ पर 5 वोल्ट आने चाहिए ताकि ये जो आईसी है ये चालू हो जाए, काम करना शुरू कर दे। बट वो उसका एक ट्रैक यहाँ पे बीच में कहीं से ब्रेक हो रखा है, वो सर्च नहीं हो पाया। यहाँ से यहाँ तक ठीक है, लेकिन यहाँ से लेके इस वाले पॉइंट तक, यहाँ तक अगर मैं आपको दिखा पा रहा हूँ तो वो ब्रेक हो गया है। तो हमने उसको वहाँ से लेकर के ये ब्लैक वाला वायर यहाँ पे पूरा जंपर कर दिया है और अब ये बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। फिर भी आपका कोई डाउट या सजेशन रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।